मॉर्निंग नव्या। प्रणाम प्रणाम करो, प्रणाम प्रणाम। हाँ अभी रुक जाओ, ठीक हो। नव्या क्या पी रही है, क्या पी रहे तुम? ये क्या, ये क्या होता है? गुड मॉर्निंग बोलो, जय करो, जय करो। गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। दोस्तों एक नए दिन के साथ, नए ब्लॉग की शुरुआत आप लोगों के प्यार और आशीर्वाद के साथ। दोस्तों सुबह के बज चुके हैं भाई ठीक 9। काव्या को मैं स्कूल छोड़ के आया हूँ, क्योंकि आजकल दोस्तों काव्या के जो स्कूल है ना वो थोड़ा सा देर से लग रहा है, यानी कि 9:45 से स्टार्ट हो रहा है। पहले 8:45 से लगता था, तो सर्दियों के ठंड के चक्कर में थोड़ा सा टाइम में हो गया चेंज। बाकी दोस्तों सुबह सुबह हो चुका है भाई एक नुकसान। तो भाई आज किसी ने भाई बाइक का शीशा तोड़ दिया, पता नहीं गली में खड़े खड़े, यार दिमाग खराब। मैं कितनी बार चेंज करा दूंगा। पिछली बार दोस्तों पार्किंग में किसी ने तोड़ा था, और इस बार गली में किसी ने तोड़ दिया। कहाँ है वो? तो भाई दोस्तों ये है भाई आज का अब घर के लिए भाई एक छोटा शीशा हो गया है, तो किसी को देखना हो ना मुंह तो इसको घर पे यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये पीछे साइड से टूटा है और यहाँ से निकल गया भाई। और एक बार नहीं भाई, कम से कम मेरे पास तो 3-4 ऐसे पड़े हुए हैं, ये सब के सब ऐसे ही तोड़े हैं भाई, तोड़े ही गए हैं भाई ज्यादातर तो। क्योंकि एक दिन तो पार्किंग में खड़ी खड़ी बाइक में वहां टूटा, आज गली में खड़ी बाइक में टूट गया, एक बार और टूटा एक दिन मेरे से जरा से गिरी ऐसे तो उसमें टूट गया। और ये कम से कम नहीं भी तो भाई 500-600 रुपये का सेट आता है, सिंगल पीस आता ही नहीं है भाई। अब बोलो 300 रुपये खरीद के ले आओ, तो भाई आज हो गया मोटा मोटा 500-600 रुपये का नुकसान। और एक ही साइड के टूट रहे हैं भाई, राइट साइड के। अब ऐसा हो कि लेफ्ट साइड का टूटे, थोड़ा बहुत आपस में वो कर लो तो कोई फायदा नहीं है भाई। तो ये हो गया भाई सुबह सुबह नुकसान। अब क्या करें नव्या बताओ, किसी ने खड़ी खड़ी हमारी बाइक का शीशा तोड़ दिया है। नव्या किसी ने खड़े खड़े हमारी बाइक का शीशा तोड़ दिया, अब क्या करें हम? बड़ी दिक्कत है, वो बोलिए बड़ी दिक्कत है पापा। कभी कोई खड़ी खड़ी हमारी गाड़ी ठोक देता है हैं। तो दोस्तों एक बार ऐसे भी हुआ था भाई मेरे साथ में, नहर पे गाड़ी खड़ी थी मेरी पिछले साल, ठीक 1 साल पहले, 26 जनवरी की बात है। 26 जनवरी आने वाला है, पिछले साल ही हुआ ना? नहीं उससे पिछले साल, 2 साल पहले। अरे पिछले साल तो हमने वो ली थी, गाड़ी ले ली थी। उससे पिछले साल पुरानी वाली गाड़ी जो मेरे पास पहले स्पोर्ट थी भाई, नहर पे खड़ी थी। और सुबह सुबह आया कोई एक महानुभाव था, मिल नहीं रहा ना, अब दोबारा गायब हो गया। एक बार तो मिल गया था मेरे को। तो भाई सुबह सुबह आया बंदा 5 बजे 6 बजे, और सीधे भाई उसने क्या किया, सीधे मेरी गाड़ी, और इतनी सारी गाड़ियां थी भाई, मेरी गाड़ी के ऊपर ही चढ़ा ली उसने होंडा सिटी। और जैसे ही मेरी गाड़ी के ऊपर में चढ़ी ना, उसे सीधे पलट गई भाई गाड़ी। तो उसकी गाड़ी पलट गई, मेरी गाड़ी का नुकसान हो गया 20-25 हज़ार रुपये के आसपास में लगा, मोटा माटे टायर टूयर वगैरह, नया टायर खत्म। तो वही है। उसके बाद में मैंने उसको ढूंढ भी लिया था, बड़ी मुश्किल से 1-1.5 महीने की मशक्कत के बाद में ढूंढा। तो उसके बाद में बंदा बोला भैया पैसे दे दूंगा, ये वो करके बाद में गायब हो गया। तो भाई ऐसी किस्मत है मेरी, मुझे अक्सर ना मेरा कोई नुकसान करे तो कोई फट से मेरे से पैसे ले लेता है, मैं दे भी देता हूँ यार, छोड़ो मेरे से अगर गलती से किसी का नुकसान हो गया तो मैं बोलता हूँ छोड़ो भाई मेरी गलती है, देने तो पड़ेंगे भाई। लेकिन जब किसी से अगर मेरा कोई नुकसान करता है ना भाई साहब, तो जल्दी से मेरे को पैसे आते ही नहीं है ज़्यादातर। पता नहीं सामने वाला, मतलब कभी मैं पता नहीं मैं भी ऐसा ही हूँ, मैं बोला छोड़ यार, वो बंदा मेरे को मिलेगा ना उसको तो मैं बहुत हिसाब करूँगा उसका, क्योंकि उसने बहुत फालतू भी बोला था फ़ोन पे बाद में। तो अगले दिन जब मैं अशोकनगर आया ना, तो जब मैं गाँव से था, मैंने उसको बोला भाई पैसे उसे भेज, तो उन्हें डेट दे रखी थी मेरे को 28 की। तो बंदा वहाँ से चौड़ा होने लग गया, क्योंकि मैंने उसको बोला कि मैं गाँव जा रखा हूँ, मेरे को जरूरत है ऐसे करके। तो यहाँ आया, फिर मैं दिल्ली आया, अगले दिन वापसी कमरा खाली करके गए। तो नंबर है मेरा उसके पास में, कभी ना कभी तो मेरे को टकरेगा। तो वही है, मैं उसको स्पेशली ढूंढना चाहता, टकरने पे करेंगे उसका हिसाब किताब। तो जैसा भी है भाई, बाकी दोस्तों आप कर रहा हूँ मैं नाश्ता पानी की तैयारी, और ड्यूटी भी जाना है। तो नब्बे यहाँ पे, नब्बे की बुलाक आ गई दोस्तों सुबह का नाश्ता भी आ चुका है भाई यार। आज बनी है दोस्तों चने की दाल है, मतलब कि आलू चने की सब्जी और रोटी। तो दोस्तों मैं भाई नाश्ता पानी करके मैं कर रहा हूँ दोस्तों ड्यूटी की तैयारी। तो भाई ड्यूटी निकलना है, इसलिए मैं फटाफट खा लेता हूँ। और दोस्तों आज ज़्यादा खाने का मन नहीं करा भाई, 1 आध रोटी खाऊंगा, फिर मेरे को ना फिर से सीने में जलन वगैरह यानी कि एसिडिटी की प्रॉब्लम फिर से होने लग गई है। तो भाई कुछ दिनों तक ठीक थी, तकरीबन मतलब 1-2 महीने से ठीक थी, 2-3 महीने से जैसे सर्दियाँ आई थी स्टार्ट हुई थी। लेकिन भाई जैसी सर्दियाँ अब ना गर्मी का मौसम आने लग गया, फिर से मेरे को एसिडिटी होने लग गई है भाई। तो कल से मेरे को बहुत दिक्कत हो रही थी, कल शाम को, फिर उसके बाद थोड़ा ठीक था, अभी लग रहा है फिर से चालू होने लग गया। तो भाई देखते हैं यार क्या होता है, एसिडिटी से बड़ा परेशान हो भाई मैं। और मैं सोचा था पहले नाभि वाभि का दिक्कत है, नाभि चढ़ी होगी, पर ऐसा नहीं है, नाभि वगैरह बिल्कुल ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों हो रही है भाई। तो देखते हैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब भी बढ़िया होंगे, हम भी एकदम मस्त हैं। तो वीडियो की शुरुआत तो सुबह हो चुकी थी, अब यहाँ से हम करेंगे कंटिन्यू, क्योंकि ये जा चुके हैं ड्यूटी।
गोलू आओ आओ, जल्दी आओ बाबा, फटाफट आओ आओ आओ, लो आओ आओ, जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ, ये लो चिज्जी, जल्दी आओ। हेलो दोस्तों बोल दो, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं तो यहाँ पे चलने लग गया हूँ। गोलू, नबू आओ जल्दी आओ, हाय कर दो, बाय बाय नबू, बाय बाय नबू, बाय। आओ आओ आओ, आगे को आओ आओ आओ। जल्दी आओ, इधर आओ, ठंडा लग जाएगा नहीं तो। जल्दी आओ जल्दी आओ। तो दोस्तों हम तो कर चुके हैं नाश्ता पानी, अब बची है सोनी, वो करेगी अब नाश्ता, अभी नहा के आई हो। हेलो, ये साफ है? ले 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 ले। आ, पीछे को नहीं जाना, आगे को आओ। पीछे को थोड़ी चलते हैं, आगे को चलो। देख सोनी के साथ जा रही है किचन में। सोनी देखिए तेरे पास आ गई हो, खिसकते खिसकते। पीछे क्यों चल रही है? आगे को चल। आगे को चलते हैं गोलू, पीछे को नहीं, गिरेगी। हाँ, बम हो जाएगी मुंडी। लो लो लो। आज सारा काम वाम हो चुका है। आज मैंने कहा आराम से बनाऊंगी ब्लॉग। तो खुशी, इतनी खुशी किस बात की? इतनी खुशी हो ये कब चल गया? थोड़ा इधर आओ। वो देख रही है कि मम्मा आपने सही से साफ सफाई कर रखी है कि नहीं कर रखी। चैमनी आ जान तक खपलम। आगे को आओ, पीछे को कहाँ जा रहे हो? आगे आओ। फिर चली गई वो, देखो किचन में। क्या वो किचन से प्यार हो गया क्या तुझे? किचन में सोनी, खा लिया तूने खाना, नाश्ता पानी? इसका हो रहा है 11 बजे नाश्ता। मुझे ही निकाल। खा लिया? अब पहले बैठ गया तब जानी पूजा करना होगा। पूजा नहीं ऐसे ऐसे लोग भी होते हैं। पूजा नहीं करी, टीका लगा। ये तो अरे ना बोलो तो लोग समझ जाए। तो मेरी नब्बू क्या कर रही है यहाँ? ये ना मतलब बिना टीके के काम नहीं चलता। सुंदरता बढ़ जाती है। उसके लिए पूजा पाठ भी जरूरी है। भगवान बोलते पूजा करो। यहाँ चले गाने। भगवान नहीं बोलते पूजा करो। भगवान नहीं बोलते पर अपने मन से तो करो। भगवान तो कुछ भी नहीं बोलते, सारी दुनिया तो अपने आप ही वो करती है। तुम क्या कर रहे थे बाहर? मैं बाहर उनको वो दिखा रही थी, किसी को प्लॉट वगैरह चाहिए, मकान चाहिए तो संपर्क करे मुकेश रावत ब्लॉग्स में। अच्छा, हम्म। मैंने बोला जहाज उड़ रहे ऊपर। कहाँ? कहाँ बोल? आसमान में। और कहाँ कहाँ उड़ते? जमीन में। इस जोक। जहाज नीचे उड़ रहा है। तो गाइस आप भी खा सकते हो ये। कल रात को नहीं बचा। तो दोस्तों परसों किसी दादी ने पूछा था अपने नाती और पोते को कि तुम बहुत पढ़े लिखे हो, तो उन्होंने बोला हाँ दादी हम बहुत पढ़े लिखे हैं। तो उसकी दादी ने बोला कि जहाज ये कहाँ उड़ा था, पहली बार जहाज कहाँ उड़ा था? वो बोल रहे, वो एक दूसरे को पूछे कहाँ उड़ा था, कहाँ उड़ा था। उसने अपनी दादी को ही पूछ दिया कि कहाँ उड़ा था, तो उसकी दादी कह रही आसमान में उड़ा था। और कहाँ उड़ा था? तो ऐसे सोनी भी बोल रही है, मैं बोल रही हूँ उसको जहाज उड़ रहे, बोल कहाँ? आसमान में तो उड़ेंगे और कहाँ उड़ेंगे। गोलू जल्दी आओ, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, जल्दी जल्दी आओ, जल्दी जल्दी आओ।
पीछे को नहीं जाने बाबू, आगे को आओ ना, आगे आओ। हाँ आओ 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 आओ, शाबाश, जल्दी आओ जल्दी आओ। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। आगे आगे, वो अभी समझ नहीं पा रही किधर को चलो। आगे को जाऊंगी तो किधर को पहुंचूंगी, पीछे जाऊंगी तो किधर को जाऊंगी। ये लो जल्दी आओ, रोटी जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। घूमी आना है ना दीदा के साथ। नहीं बल नहीं आ सकती बल मैं तेरे साथ। वहाँ ठंडा लग रहा है बाबू, इधर आओ आओ, आगे आओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ बुलाओ सोनी, सोनी दीदी बुलाओ उसको, सोनी दीदी आ जाओ। देख रही है मैं कहाँ पहुँच गई है अकेले अकेले। कम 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 कम, जल्दी आओ। देख देख देख, अभी उसको समझ नहीं आ रहा किधर को घुमाए, इसको किधर को चलाऊं। हाँ हाँ जल्दी आओ, ये लो रोटी, रोटी खाओगे? तो दोस्तों ये जा रहे हैं अब छत पे धूप सेकने 1 बजे। ये अभी उठी है नब्या, जल्दी जा, दोनों पजामे ले जाओ उसके, 1-2 पजामे ले जा। दोस्तों काव्य आ चुकी है स्कूल से, अब वो खा रही है चना चावल, उसके फेवरेट है चावल, चावल भी और चने भी फेवरेट है। मैं तो उसको बोल रही हूँ चावल मत खा मत खा, रोटी खा ले, फिर ये चावल खाना चाहती है। चल खा, कुछ भी खा, पर खा, राइट हैंड से खाते हैं। चम्मच लो, चम्मच दे रखा है ना। सोनी यहाँ पे खाना खा रही है, और नबू यहाँ पे खेल रही है, उसको मैंने खिला दिया पहले। नबू क्या कर रहे हो, क्या कर रही हो? चल दोस्तों खाना खाते हैं, आप भी आ जाइए खाना खाने। मन भी नहीं कर रहा, और मन भी नहीं कर रहा है खाने का, फिर भी खाना है, खाना नहीं खाएंगे तो उठेंगे कैसे फिर। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं आपको थोड़ी देर में, बाय बाय। तो दोस्तों काव्य बहुत परेशान करती है हमें रात को, खांसी खांसी खांसी, तो इसलिए उसको स्टीम दे रहे हैं। सांस लो ऊपर को, गोलू नाक से भी ठीक हो जाता है, फिर नहीं तो फिर डॉक्टर लगाएगा इतनी बड़ी सुई। कुछ दिन पहले हम नब्या को दे रहे थे। नब्बू को तो मैंने वो जायफल होता है ना, वो चटवाया था उसको। ये इसको क्यों दिया? ये नहीं खा रही है ना उसको, ये नहीं खा रही है। देखो नब्बू एक दिन में ठीक हो गई उससे। ये खा ही नहीं रही, मैं क्या। जायफल से बहुत फर्क पड़ता है। हाँ मैंने तो मतलब तो थोड़ा सा जायफल गरम, को पीस के और उसको हल्का सा पानी के साथ में दे दो। गरम भी होता है ना वो बहुत, तो ज्यादा भी नहीं देना चाहिए, पर ज्यादा नहीं, उसको थोड़ा सा पीसना है, जरा एक आधे चम्मच के बराबर, वैसे पतला सा आएगा, उसको उठाओ सिलबट्टे से, उसमें डाल दो और थोड़ा पानी डाल दो। ये नहीं दिया कह अच्छा नहीं हो रहा। इसने कल शहद ही नहीं पिया, शहद भी थूक दिया जो इतना मीठा होता है। खप खप करेगी, खास करके खुद की भी नींद खराब, दूसरों की भी नींद खराब। भाई घर के अंदर में सारा सिस्टम रखा हुआ है बच्चों के लिए, कि क्या करें भाई, बच्चों के साथ में तो भाई बड़ी दिक्कत है, कभी कोई बीमार कभी कोई बीमार, और जब बच्चे बीमार तब मैं। और ये इस टीम अगर हॉस्पिटल में मतलब जाएंगे तो वो देंगे तो कितने 50-60 रुपए लेते हो, 50-60 एक दिन के, एक दिन के, एक बार के 10 मिनट के। हाँ हाँ वही, एक दिन में एक ही बार मिलती है। 50 रुपए। हाँ सांस लो ऊपर को जोर जोर से, उतनी बार वहाँ जाओ। इससे अच्छा कितने की आती है मशीन? 1500-1600 की, इतनी की होगी, क्वालिटी के हिसाब है, कंपनी वंपनी का अपना अपना। जैसी रात होती है सोने का टाइम होगा, इन दोनों का मस्ती शुरू हो जाती है, इन दोनों की। और दोनों क्या झंगरे बन रखे,
बाल बांधने को दोनों के दोनों राजी नहीं है। नब्बू तो सब चीज में सही है, बस बोलेगी मेरे को कपड़े मत पहनाओ। ऐसे थोड़ी। हेलो, बाय बाय नब्बू, मैं जा रही हूँ। नब्बू बाय। नब्बू बाय बाय कर दो, बाय जय कर दो, जय जय करो, जय प्रणाम। तो दोस्तों हमारा खाना पीना हो चुका है और अब हो रही है हमारी सोने की सोने की तैयारी। गुड नाइट बोल दो, गुड नाइट दोस्तों। अब हमारा टाइम हो गया है सोने का। हाँ ही प्रणाम कर दो तो जरा, गुड नाइट, शुभ रात्रि, शुभ रात्रि दोस्तों। ओहो जस्ट में देखो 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 कैसे दूध पी रही। भाई देखो नब्बू को फोन उसने कहाँ रखा था, मैंने कहाँ से उठा के ले आई उसको। फोन देखो कहाँ रखा है अपने। नब्बू सोना नहीं है क्या? नब्बू सोए नहीं करनी क्या? नीनी नहीं आई? वहां भी देखो सब फोनों पे लगे हुए हैं दोस्तों। इनको नींद नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही तुम्हें नींद? इनको बात करने को बोला ना कि बात करेंगे थोड़ी देर, तो ना बात नहीं करनी, मुझे फोन देखने दे, क्योंकि मैं ड्यूटी पे भी नहीं देखता बल। देखो मैं ना आपको ना नब्बू का बैठने का स्टाइल दिखाती हूँ। हाँ ये देखो, इसका पैर में नीचे रखूंगी ना तो अभी फिर ऊपर रखेगी। देखो देखो, हाँ ये देखो नीचे किया था ना गाइस, फिर करेगी। हाँ देखो देखो, हाँ अगर उसको गुस्सा आ गया ना तो फिर अपना वो कर लेगी। देखो हाँ देखो, लेके जा रही है पैर को। नबू क्या कर रही हो? हाँ क्या करे मेरे बच्चा? दोस्तों को बोल दो गुड नाइट दोस्तों, बाय बाय दोस्तों। अब मेरा टाइम हो चुका है सोने का। डॉगी है, डॉगी मेरा छोटा डॉगी। ये बात तो है कि मतलब जितना भी थक के आओ बाहर से, अगर बच्चे हैं घर में तो सब थकान दूर ना, है ना कि नहीं, है ना? देखो अपने पापा का हैंकी उठा रही हो। तो भाई दोस्तों हम आज के ब्लॉग को भाई यहाँ पे करने जा रहे हैं समाप्त, क्योंकि भाई हम लोग कर रहे हैं दोस्तों सोने की तैयारी। नब्बे को भी जल्दी सुला देते हैं और काव्या बाहर कहानी सुन रही है, तो भाई कहानी सुन के काव्या भी सो जाएगी। तो बाय बाय नब्या, गुड नाइट। बोलो गुड नाइट दोस्तों, बाय कर दो दोस्तों, बाय गुड नाइट दोस्तों। मिलेंगे आपको वो फ्लैश नए ब्लॉग में लगता है ना कल उसके यहाँ। सुबह। गुड नाइट, बाय। तब तक के लिए बाय बाय। डिंग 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 हमारे डिंग डिंग ब्लॉग डिंग को डिंग। लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज। सो जाना। गुड नाइट। गुड नाइट।